नमस्कार दोस्तों, आज हमारे पास है Hyundai की वर्ना फ्लूडी और उसके पास मिलेगा हमारे टाइमिंग चैन हो आज तो खजड़ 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 इधर दिखा इधर है पैड ये खोल लगी थी टाइमिंग चैन बदलेगा। आज बोलने वाले हैं टाइमिंग चैन इसके निकालने पे इंडक्टर 4 रो इंडक्टर निकल गया आसानी से हमारे। और ये बनाने पे नंबर मार दिया 1 2 3 4 4 पर नंबर मार लिया कोई ना रख देंगे आराम से। इंडक्टर निकालने के बाद इसका ये टैबलेट कवर निकाल लेगा इसका बाहर और उसमें 10 नंबर के बोल्ट हैं यहाँ पे सारे ये निकाल लेगा इसके बोल्ट बाहर। इसका टैबलेट कवर हमने निकाल दिया 10 नंबर के बोल्ट खोल के सारे और ये टाइमिंग प्लेट इस साइड खोल लेंगे और नीचे खोलेगा चैम्बर और टैबलेट कवर रखा है वहाँ पे। यहाँ खोल लेने नीचे की तरफ से चैम्बर और ये चैम्बर इसका और इन 10 नंबर के बोल्ट हमने निकाल दिए इसके। अब इसे निकालते हैं बाहर। चैम्बर निकालते हैं ना इसका बाहर ये चैम्बर है और जीप निकालते हैं टाइमिंग प्लेट। अब खुलेगी ऑयल पंप की जाली जाली के 2 बोल्ट हैं यहाँ निकाले इसके टाइमिंग प्लेट निकाली प्लेट या ये निकल गई टाइमिंग प्लेट और जी इसकी चैन। अब इस चैन को निकालने के बाद ये और इसकी लो चैन अब यहां से खोलते इसके बोल्ट 1 2 3 4 5 और ऐसे नीचे 4 बोल्ट के टाइमिंग चैन हमने निकाल ली इसकी और जी है पुरानी चैन ये ऑयल पंप का गियर और ये चैन है इसकी पुरानी और ये नया सामान मंगा लिया हमने इसका नए एडजस्टर नई चैन ओरिजिनल Hyundai के इन्हें वो करेगी चेंज। अब कर रही है फिटिंग नई चैन की। ये पंप का टाइमिंग है इसका पॉइंट रखना है यहाँ पे एक और जो आएगा क्रैंक शाफ्ट पे। अब लगाते हैं इसको यहाँ पे नीचे एक क्रैंक शाफ्ट का टाइमिंग है यहाँ पे ये वाला पॉइंट यहाँ TDC का होगा और जी ये चैन इधर से जाएगी पंप पे और ये यहाँ पे कैमो का टाइमिंग है पॉइंट का निशान पॉइंट से रखना है और ये पीला वाला पॉइंट यहाँ पंप आ जाएगा यहाँ पंप है बिंदे का निशान है यहाँ पे। टाइमिंग चैन कर दिया हमने कंप्लीट और जिसका टाइमिंग मिला दिया कैम शाफ्ट का टाइमिंग यहाँ पे है ये पॉइंट रखना है यहाँ पे एक रखना है यहाँ पे और जी पंप किधर है एक यहाँ दिख रही है पीली वा और एक यहाँ पे है और नीचे नीचे यहाँ पे TDC पोजीशन पर ये वर्ना की टाइमिंग। अब करते इसकी बाकी फिटिंग चलो। टाइमिंग चैन हमने इसकी कंप्लीट कर दिया है और जी एक टाइमिंग प्लेट बांधते इसकी वहाँ की और हमने जो टाइमिंग प्लेट की सफाई वगैरह सब कर लिया क्लीन कर दी बिल्कुल ऐसी सफाई करनी चाहिए बिल्कुल क्लीन देखा चैम्बर टैबलेट कवर और ये टाइमिंग प्लेट ये बांध देंगे सफाई कर ली बढ़िया तरीके से चमक रही है देखो इतनी सफाई होनी जरूरी है। और ये आगे फिटिंग दिखाते हैं हम इसकी तो कर देते फिटिंग कंप्लीट दिखावे नीचे दिखा ये बोल्ट टाइट कर रहे हैं इसके 10 नंबर के और 12 नंबर के और 14 नंबर वाले बोल्ट ये सारे टाइट करेंगे कट कर लिया। टाइमिंग चैन कर लिया हमने कंप्लीट फिटिंग इस साइड से और टाइमिंग प्लेट बांध दी इसकी
और जी बांधते इसका टैबलेट कवर। ये इंडक्टर के होल कर लिए हमने साफ, देख सकते कैसी सफाई है। और बांधते इसका टैबलेट कवर, करते हैं ऊपर की फिटिंग। टैबलेट कवर बांध दिया हमने इसका। और जी इंडक्टर लगा दिए। अब लगाएंगे इसके बोल्ट, ये 12 नंबर के बोल्ट लगाएंगे यहाँ पे, और इनको 12 की टी से करेंगे टाइट, और फिर करेंगे आगे की फिटिंग। कंप्लीट फिटिंग कर दिया मैंने इसकी। और जी इंजन ऑयल डालते हैं अब इसका, सर्वो का 5 लीटर इंजन ऑयल। गाड़ी कंप्लीट फिटिंग कर लिया हमने इसकी। और जी अब करते हैं स्टार्ट। इंडक्टर के निकाल दिए एयर, मार भाई सलब। ये हो गई गाड़ी स्टार्ट। अब इसमें टाइमिंग जान में आवाज नहीं है, जो पहले थी वो खड़ खड़ खड़, अब हो गई बंद।